नॉर्थ रेलवेज़ ने अभी नोटिफिकेशन लॉन्च किया है, जिसमें अम्बाला डिवीज़न जो आता है उसके लिए वेलफेयर इंस्पेक्टर के लिए कुछ पोस्टें इन्होंने रिलीज़ करी, जो डिपार्टमेंटली वैकेंसी है। इस एग्जामिनेशंस की क्रूशियल डेट है 1/6/2026 तक। इसकी एजुकेशन क्वालिफ़िकेशंस जो होंगे वो अब आप पढ़ सकते हैं। इसमें मिनिमम 7 साल की सर्विस होनी चाहिए, लेवल 6 से नीचे। ये वेलफेयर इंस्पेक्टर की वैकेंसी है जो लेवल 6 के अंदर आती है, 4200 ग्रेड पे। और इसके इम्पोर्टेंट पहलू आप देख सकते हैं, जिसमें आप एलिजिबल हैं तो ये फॉर्म फिलअप करिए। और डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम में अगर आप बेहतर कर पाएंगे तो ये पोस्ट आपकी होगी। थैंक यू।